हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको प्रोफेशनल फील का हेयर क्रिम्पर के बारे में रिव्यू कर रही हूँ। मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये क्रिम्पर, जो कि बालों में वॉल्यूमिनस क्रिएट करता है। एंड मैंने इसे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था 799 में। इसकी प्राइस एक्चुअली प्राइस 14 या 1500 थी, एंड आफ्टर सेल पे मैंने इसको 799 पे मुझे मिला था। काफ़ी अच्छा प्राइस में मैंने इसको ग्रैब कर लिया। अगर आप लोग भी ऐसे ही कुछ प्रोडक्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो फिर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिए। मैं इसके बारे में आपको बताने वाली हूँ कि ये क्रिम्पर जो है काफ़ी अच्छा क्रिम्पर है। इसका वायर जो है एकदम रोटेट हो जाता है ऐसे। एंड इसमें मैंने स्टार्ट कर रखा है। यहाँ पे पावर का बटन है, जो कि नीचे रेड कलर की लाइट जलती है। ऑन एंड ऑफ है, ऑन कर देंगे तो ये रेड लाइट जलने लगेगी। फिर यहाँ पे 4 टेम्परेचर है, 180 डिग्री एंड 200, 220 एंड 240। ये 4 डिग्री पे आप इसको और हाई गर्म कर सकते हैं इसको। एंड इसका प्लेट है सिरेमिक कोटेड है, जो कि आपके बाल को डैमेज होने से बचाता है। और मैं इसको बता रही हूँ आपको 220 डिग्री पे। मैं इसको 220 पे सेकेंड एंड 220 पे गर्म होने पे मैं इसको अप्लाई करके बताती हूँ कि कितनी हद तक ये हमारे बालों को क्रिम्प करता है। ये मैं बताती हूँ। मैं अपनी इतनी बालों को लेके मैं क्रिम्प करके दिखाती हूँ। यहाँ बहुत ही, ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख ही रहा होगा काफ़ी अच्छा क्रिम्पिंग हुआ है। इसमें बहुत ही डीप क्रिम्पिंग हुआ है। अगर लाइटली आपको करना है तो आप बस लाइट क्रिम्पिंग करना है तो आप इसको यूं ऐसे ऐसे ले जाके ऐसे ऐसे बहुत लाइट क्रिम्प होगा। देखिए, देखा आपने ये कैसे वर्क करता है। मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप किसी मतलब आपके बाल में वॉल्यूम ना हो तो किसी भी बाल हेयर स्टाइल को करने के लिए आप पहले क्रिम्प कर लीजिए, उसके बाद बाल में काफ़ी वॉल्यूम ऐड हो जाता है। एंड देन आप अपने हेयर स्टाइल को, कोई सा भी हेयर स्टाइल आप बना सकते हैं। एक्चुअली मैं बहुत दिन से सोच रही थी कि इसके बारे में रिव्यू करने के लिए, क्योंकि मैंने दो साल से यूज़ कर रही हूँ इसको, और मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। इसका एप्लीकेशन बहुत इजी है, कोई झिकझिक नहीं है। अगर आप पार्लर नहीं जा सकते हैं तो प्लीज़ आप ये अप्लायंस ज़रूर लें और यूज़ करिए। एंड देन मुझे बताइए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। और अगर आपने मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए एंड शेयर भी करिए लोगों से। और थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। लव यू, बाय बाय।